वल शुरू को दसे ना वीडियो बंद थी गई ताकि नुस्खा पूरा वीडियो चा सब तो पहले सौंफ भाइयों सौंफ 1 किलो, जवैन आधा किलो जिको अजवाइन आदन, काला नमक 1 किलो, सफ़ेद नमक 1 किलो, सफ़ेद ज़ीरा 1 पा। ये रेशो तुसा समझते आओ कि जितना तुसा अगर फर्ज किया सौंफ 2 किलो गिनने तो वल अजवैन भी होंगे हिसाब नाल डबल करे सो और सफ़ेद ज़ीरा भी वल डबल करे सो। बड़ी इलायची 50 ग्राम, छोटी इलायची 50 ग्राम, कोड़ तुमा आधा किलो, पनीर आधा किलो, ठीक है ना जी। उनके बाद जनाब निशादर 50 ग्राम। अगर इहो तक नुस्खा रखे सो तो ये तुहाडे जानवरां दे हाजमा दी इसलाह करे सी, जिगर दी इसलाह करे सी, रतूबता अंदर दियां खराब ख़त्म करे सी, जरासीमी अमराज को ख़त्म करे सी, पुराने बुखार टाइफाइड को ख़त्म करे सी। और एक बेहतरीन चीज़ है रोज़ाना तकरीबन ही मिक्सचर चो 1 मुठ ये चाह तो नहीं दे लो 1 मुठ रोज़ाना गुड़ दी भोरी कुट के देसो ते दे भाई वीडियो के सामने ना मेरा भाई। अगर ही नुस्खे दे विच रला दो अगले चीज़ां जड़ियां दसेंदा पिया या वल अलहदा बना के नो ओ खंग नज़ला बुखार को फायदा देसी देसी नुस्खा ओ है मलट्ठी या मलवट्ठी। दूजे नंबर ते सुंड, तीजे नंबर ते लसन। मलवट्ठी या मलट्ठी ते सुंड 50-50 ग्राम और वह लसन जड़ा है तकरीबन 1 पा, अदरक जड़ी है 1 पा, प्याज आधा किलो, सुहांजने दे पत्ते आधा किलो। ये खुश्क पत्ते ताज़ा होवन पे खुश्क ना होवन कोई ज़रूरी नहीं ताज़ा होवन पे ये सारे चीज़ां कुट के रगड़ के बना के रखे सो। और जिसले खंग नज़ला बुखार अगर थी गए तो हिनाए दे विचू सारे मिक्सचर चू 50 ग्राम चाह के एक गोड़ी भोरे गुड़ दी भोरी च रला के खवा दे सो मंझ कुते गां को। और अगर भेड़ बकरी तो 20 ग्राम। और अगर चाहदो कि ये खंग नज़ले बुखार को बच्चे रावन तो वला तुसा 8वें 10वें दी 1 दफ़ा इस्तेमाल करा रिता करो। पहले हाजमे वाला नुस्खा ये खंग नज़ला बुखार वाला नुस्खा ये सारा कुछ रला ते बना सकदो। हाजमा खंग नज़ला बुखार सारे को फायदा देसी या ये नुस्खे अलग अलग भी बना सकदो बवक्त ज़रूरत गुड़ दे विच रला के इस्तेमाल करवा सकदो। अगर मज़ीद जानवर कमज़ोर है खुराक भी पूरी है पेट के कीड़े दे गोलियां भी दे चुके वे वंडा भी देंदे पे वे एहतियात भी है वैक्सीन भी थी पे भलाई जानवर नहीं उगरदा पिया ये लाजमी तौर पर नुस्खा दो जोड़ा मैं तो दसिए। और हिंदे में सिर्फ 1 किलो का डब्बा वाइटो मिनरल टी या LS मिनरल या अमाइनो वाइटाल या कोई इस तरह का कोई DCP पाउडर वो हिंदे पा दे सो। और जनाबे अली पावन के बाद तुसा ये इस्तेमाल करवाई रख सो तो जानवर इंशाल्लाह फिट रहसन। बाकी नमोनिया है टाइफाइड है गल घोटू है मुँह खोर है चौड़े मार की बीमारी है उन्हें वास्ते एंटीबायोटिक हिन पे मुख्तलिफ ना आए। पेंसिलिन ख़ास तौर पर इस्तेमाल थी पेंसिलिन ग्रुप के बारे ज़रा चलो सुन गिनो कि सादा पेंसिलिन ग्रुप थोड़े फायदे देंगे सिर्फ फेफड़े की बीमारियों को ठीक करें। अगर सादा पेंसिलिन दे दूसरे बे पेंसिलिन रल वजन डाई हाइड्रो स्ट्रेप्टोमाइसिन होंदे या पेंसिलिन होंदे या बेंजाइल पेंसिलिन होंदे मुख्तलिफ ना आए। अगर वो भी कोई प्रोडक्ट ऐसी तो मिल वजे मार्केट चो तो उनका ज़्यादा फ़ायदा है ठीक है ना जी। वो मैं थी नोट किते मैं चाहना कि तो एग्जैक्ट दस देवा। हाँ बेंजाथीन प्रोकेन पेंसिलिन पहले नंबर पे बेंजाथीन पेंसिलिन जी तकरीबन 1 लाख यूनिट, प्रोकेन पेंसिलिन जी 1.5 लाख यूनिट, डाई हाइड्रोस्ट्रेप्टोमाइसिन 200 मिलीग्राम। ये 3 चीज़ों का कंबीनेशन अगर हिके टीके चाह वजे ना वो टीका बहुत ही तो जानवर को फायदा देसी। नमूनिया को बचे सी गल घोटू को बचे सी गल घोटू को ना नमूनिया को बचे सी थणा की सोज को बचे सी टाइफाइड को बचे सी निज़ाम नज़ाम के मसाइल जितने उन्होंने बचे सी रहम की सोजिश को बचे सी।
पेंसिलिन ग्रुप इतना अहम और इतना कीमती ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੋਸਤ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਚਲੋ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੇ ਆਸੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਮਸਾਇਲ ਹਨ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਜਿਨੋਂ ਅਸੀਂ ਚਾय भी ਪੀਵੋ ਹੁਣ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਕਰੋ ਸੀ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਆਪਣੇ ਔਰ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ इंशाअल्लाह अज़ीज़ जड़ा सारे इल्म चो सी असां दसे सू जड़ा ना हो सी असां भला वो अॻे ते नोट करके भला उनका जवाब तलाश करके कर दसे अच्छा इलाके च वैक्सीन थी भी है टाइम ते थी नहीं मेरा बकरियां दी मुर्गियां दी ਤੁਹਾਡਾ ਸੀ ਕੋਈ ਮਸਲਾ हमारा मतलब मंझी तो बाकी दोनों को सौ कर भी करेंगे तो गाभनी लगी है बड़े सरने शुरू की गई सरने या एक माँ जी का खुद शुरू खड़ गई कल ये डॉक्टर साहब सरनेल ਦਾ ਇਲਾਜ ਸਾਡੇ दू डॉक्टर बड़े काबिल हैं या एक छोटी जी एक सर्जरी होगी बहरहाल छोटी तो नहीं सकती लेकिन उन्हें वास्ते छोटी है या साढ़े वास्ते वड्डी है क्योंकि वो करेंदे या डॉक्टर अपने आजम साहब हैं साढ़े अलीपुर दे या असां भी कर रहे सुने दे नाल चलो असां भी कुछ सिख गिन सु नाल गुलामाबाद साहब या वो भी कर रहे सन कोई है तो असां को दसो असां हल करा रहे सु थोड़े वो मसले मैं खड़ गई बोले हुने को फेडा दे इनका क्या अच्छा है हो अच्छा वो मैं को तोड़ न सकती तारीख हुआ ये बोला हूं जाए भाई यार कट्टी हसन भाई था भाई उनकी जोर तो हम दूसरा दफा धनिया का भी कर रखेंगे ओके उनको दुहे लगते हैं शुरू क्या बोले ये थोड़ा उन्हें भी हल ये थोड़ा सरनेल का हुन आज दे ज़माने कोई मसला नहीं सरनेल वाला मसला हल की सी कोई भी जरासीमी मामला ये कोई जरा सुन दिया के बीमारी दा मसला कोई भी महकमाना मसला कोई भी मसला भले जरा जनावर का भनी रखना कि अंदरूनी जज़ाकल्लाहु खैर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहum